यकम जून 1881 को एक बादशाह ने खुदाई का काम जारी करवाया। खुदाई के दौरान एक लकड़ी का ताबूत दरियाफ्त हुआ जिस पर रामिस का नाम लिखा था। आसारे कदीमा के मुसन्नफ सर ग्रिफ्टन एलीट लिखते हैं कि जब ताबूत खोला गया तो वहां खड़ा हर शख्स हैरान रह गया कि जिस्म पर नमक की तह जमी हुई थी, जबकि बाकी जिस्मों पर कोई नमक की अलामत मौजूद नहीं थी। काहिरा यूनिवर्सिटी के मेडिकल स्कूल ने 1947 में ये देखा कि रामिस की मम्मी अपनी शक्ल खो रही है, लेकिन मम्मी की नुमाइश जारी रखी गई। कुछ दिनों बाद मम्मी का म्यूजियम रूम आवाम के लिए बंद कर दिया गया। सदर ने मम्मी को ठीक करवाने के लिए फ्रांस ले जाने का हुक्म दिया। दोस्तों, दिलचस्प बात यह है कि मम्मी को वो प्रोटोकॉल दिया गया जो कि बादशाहों को दिया जाता है।